अस्सलाम वालेकुम। उस्ताद फरहान साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? खैरियत से हो? सर, उस दिन मैंने आपको बताया था कि ये स्टेबलाइज़र आवाज़ कर रहा है, रिले कर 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 की आवाज़ आ रही थी। जितनी भी रिले हैं सब मैंने चेंज किए, फिर भी आवाज़ ख़त्म नहीं हुई थी। और फिर बाद में मैंने देखा ये छोटे से कैपेसिटर नहीं, ये कैपेसिटर ये थोड़ा सा फूला हुआ नज़र आ रहा था। इन दोनों को मैंने निकाल दिया, चेक किया तो कैपेसिटर सही भी थे। दोबारा मैंने लगाया ये कैपेसिटर, दोबारा लगाने के बाद फिर आवाज़ ख़त्म हो गई। अभी तक आवाज़ नहीं कर रहा है। मैं इसको ऑन कर लूँ चाहे, आवाज़ नहीं कर रहा है। अच्छा उस्ताद, एक बात पूछना था इसलिए कि क्या कैपेसिटर भी आवाज़ करते हैं? इसी वजह से मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि कैपेसिटर से भी आवाज़ें आती हैं इस तरह का, या रिले से? मैंने यह सारे रिले चेंज किए, नए रिले लगाए, फिर भी इसकी आवाज़ ख़त्म नहीं हुई। अचानक मेरी नज़र का सर इस कैपेसिटर पर पड़ी, थोड़ा ही फूला हुआ था। दोनों मैंने निकाल दिए। पहले ये ये फूला फूला हुआ वाला नीचे था और मैंने उसको ऊपर कर दिया, और नीचे वाले को ऊपर कर दिया, बस और कुछ नहीं किया। ये आवाज़ ख़त्म हो गई इसकी। आप बराए मेहरबानी मुझे समझाएं कि हाँ कैपेसिटर की वजह से हो सकता है या कोई और मसला हो गया होगा? मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ये आज हमारे एक दोस्त ने वीडियो भेजी है, और ये जो मसला बता रहे हैं ये ज़्यादातर मसला जो है कैपेसिटर का आता है। और कैपेसिटर में अगर कोई टांका लूज़ हो जाए तब भी ये आवाज़ रिले करते रहते हैं। लेकिन ज़्यादातर मसला जो है कैपेसिटर ख़राब होने का ये आता रहता है। तो ये वीडियो को देने का बनाने का मकसद यही है कि अगर किसी भी दोस्त के पास ये फ़ॉल्ट आता है और इसी ही तरह का स्टेबलाइज़र होता है तो सबसे पहले इस कैपेसिटरों को चेक करें, क्योंकि कभी कभार हाई वोल्टेज आने की वजह से कैपेसिटर ख़राब हो जाते हैं, जिसकी वजह से रिले शोर करना शुरू हो जाते हैं और आउटपुट भी ठीक नहीं देते। तो दोस्तों ये स्टेबलाइज़र के रिले भी ख़राब होते हैं, लेकिन रिले के लिए जब कभी वोल्ट स्टेबलाइज़र छोड़ देता है तो रिले का मसला आता है, और कभी कभार अगर वोल्ट हाई कर रहा हो तब भी रिले का मसला आता है। लेकिन ये शोर करने का मसला जो होता है ये कैपेसिटर से ही आता है, या अगर इसके अलावा इसमें जो डायोड लगे होते हैं, डायोड अगर ख़राब हो जाए तब भी ये स्टेबलाइज़र के रिले शोर करेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी आपको। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से आपको इससे भी अच्छी और बेहतरीन वीडियो देखने को मिलेंगी, और वीडियो को दोस्तों में लाजमी शेयर कर दिया करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए, हमें दुआ में याद रखिए। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।